والحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مبدع ولا مستغنى عنه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله وعلى اصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد میرے عزیزو، کسی بھی قوم کا سب سے قیمتی سرمایہ اس کی نسل ہوتی، اس کی اولاد ہوتی ہے۔ جب کسی کی نسل، کسی کی اولاد وہ نکمی نا اہل ہو جائے تو اصل وہ فقیر ہے۔ وہ ملک فقیر نہیں ہے جس کی نسل سمجھدار ہو، نیک ہو، عقل مند ہو۔ وہ ملک فقیر ہے، وہ قوم فقیر ہے، وہ ماں باپ فقیر ہیں جن کی اولاد نکمی ہو، نا اہل ہو، بے وقوف ہو۔ کسی بھی ملک کی ترقی کا اور عظمتوں کا دار و مدار وہ آپ بچوں پر ہے۔ آپ کدھر کو جا رہے ہیں؟ اگر آپ کا رخ صحیح ہوگا تو ساری نسل پھلے گی، پھولے گی، اور ساری دنیا کو چین ہوگا۔ اگر آپ کا رخ غلط ہوگا تو پھر ساری نسل میں ہلاکت، بے چینی، پریشانی آئے گی۔ تو انسان کی تعمیر، نسل کی تعمیر، یہ اتنا مشکل کام ہے کہ اللہ نے اس کے لیے 125,000 نبی بھیجے۔ یہ کام عام انسانوں کے سپرد نہیں کیا، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے پاک معصوم نبیوں کا انتخاب کیا اور پھر ان کو انسانوں کی راہبری کا طریقہ سمجھایا۔ پھر اللہ نے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بنا کر دین کو مکمل کیا، اور پھر اب اللہ نے ہمارے ذمے کیا کہ ہر نسل، اگلی آنے والی نسل کو ایسی اچھی صفات دے کر دنیا سے جائیں کہ وہ لوگوں کے لیے راحت بنے۔ آپ تو بچے ہیں، اور ہمارے بھی پیدائش سے پہلے ہی یہ ملک بنا۔ چند دن پہلے ہی ہمارے جنرل غلام محمد صاحب اور بریگیڈیئر اسلم نائی صاحب بیٹھے ہوئے تھے، تو یہ تقسیم کے وقت کی کہانی سنا رہے تھے، تو تھوڑی دیر کے بعد میں نہیں سن سکا۔ مجھے لگا جیسے میرا دل پھٹ جائے گا، ایسی انہوں نے کہانیاں سنائیں۔ یہ دنیا میں واحد ملک ہے جس کے بنیاد میں گارا اور سیمنٹ نہیں ہے بلکہ 600,000 انسانوں کی ہڈیاں ہیں جس پر اس ملک کو بنایا گیا۔ ہم تو لوکل لوگ ہیں، مہاجر نہیں ہیں، لہذا ہم نے وہ قربانی نہ دیکھی نہ چکھی۔ میرے والد صاحب کے ایک دوست تھے، وہ مہاجر تھے جالندھر کے۔ وہ کبھی کبھی ہمارے ڈیرے میں آیا کرتے تھے، بات کرتے تھے۔ تو ایک دن میں بھی بیٹھا تھا اور وہ یہ بات کر رہے تھے کہ جالندھر سے میرا، جب ہم نکلے ہیں پارٹیشن پر، تو میرا سارا خاندان کٹ گیا، اکیلی جان لے کر نکلا، اور چھوٹی سی عمر، عمر بھی زیادہ نہیں تھی۔ تو دن میں میں چھپتا تھا کماد کے کھیت میں، اگست میں کماد اچھا خاصا بڑا ہو جاتا، اور رات کو پھر میں سفر کرتا تھا، اور مجھے کچھ پتہ نہیں میں کہاں جا رہا ہوں، میری کیا منزل ہے۔ مجھے صرف ایک فکر تھا کہ میں سکھوں کی تلوار سے بچ جاؤں۔ لہذا چلتے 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 دریائے ستلج پہ پہنچ گیا۔ دریائے ستلج اس وقت میں جیتا جاگتا دریا تھا، اب تو وہ سو گیا بیچارہ کب کا۔ ہم تو اس کی ریت ہی دیکھ پائے، اس کی طغیانیاں تو کبھی دیکھی کوئی نہ، یہ بہت بڑا دریا تھا۔ تو کہنے لگے، میں ستلج پر پہنچا تو آگے پانی کی موت تھی، پیچھے تلوار کی موت تھی۔ تو میں نے کہا سکھوں کے ہاتھوں مرنے سے بہتر ہے میں پانی کی نظر ہو جاؤں، تیرنا آتا نہیں تھا۔ کہنے لگے ایک لکڑی اٹھائی، ایک لکڑی مل گئی، لکڑی اٹھائی اور پانی میں ڈالی۔ میں کہا یا اللہ زندگی ہے تو پار لگا دے۔ ادھر پاکستان شروع ہو رہا تھا۔ تو کہنے لگے جب میں تھوڑا سا اندر گیا تو میں کیا دیکھتا ہوں، سارا دریا لاشوں سے بھرا ہوا بہ رہا تھا، لاش کے ساتھ لاش ایسے ملی ہوئی تھی، معصوم بچے،
हसीन नौजवान, खूबसूरत बेटियां, बूढ़ी माएं, बूढ़े बाप ऐसे जा रहे थे। अगरचे वो मंजिल को पहुंच चुके थे कि उन्होंने अल्लाह के नाम पे कुर्बानी दी, लेकिन हमारी नजर में वो ऐसी मंजिल के राही थे जिसका आगे पता ही कोई नहीं है। सतलुज की लहरें उनका कफन बन रही थी और सतलुज की तह उनकी कब्र बन रही थी। यही कुछ रावी में हो रहा था, यही कुछ चनाब में हो रहा था। ये तीन दरिया हिंदुस्तान से आते थे, इन तीनों में ये बह रही थी। अपनी तारीख पढ़ते रहना चाहिए, उससे पता चलता है हमारी इब्तिदा क्या है और हमने जाना कहाँ है। बदकिस्मती ऐसी हुई मेरे अजीजों के इस मुल्क को ना इतनी अल्लाह ने दौलत से नवाजा है कि आप और हम अंदाजा ही नहीं कर सकते। मैं मक्का में था, मुझे एक जियोलॉजिस्ट मिला, वो कहने लगा मैं अपने इल्म की बुनियाद पर कहता हूं कि पाकिस्तान जैसी जमीन पूरी दुनिया में किसी के पास कोई नहीं। इसको सिर्फ एक कैंसर लगा, वो बददियानती का, खयानत का, चोर बाजारी का इसको कैंसर लगा। अगर ये इस मुल्क में ना होता तो ये दुनिया में जन्नत का टुकड़ा होता। और इस मुल्क को मेरे अजीजों जो लूटा है ना, वो अनपढ़ों ने नहीं लूटा, जमींदारों ने, ताजरों ने नहीं लूटा, बड़े हाई क्लास पढ़े लिखे लोगों ने इसको लूटा है। चूंकि उन्होंने डिग्रियां तो हासिल की पर इंसानियत ना सीख पाए, तो इतनी बड़ी कुर्बानियां हुई और हम तो मेरे अजीजों कांटे ही चुनने वाले रह गए। बाहर देखी नहीं इस मुल्क ने, चंद मुखलिस लोग ना होते तो अब तक ये मुल्क बिक चुका होता या हिंदुस्तान के कब्जे में जा चुका होता। कहीं कहीं चिराग अब भी जल रहे हैं जिनकी वजह से थोड़ी थोड़ी रोशनी है, और ये काफिला धीमे धीमे धीरे धीरे वो रवां दवा है। अगर वो भी ना होते तो इस मुल्क को तबाह होने में कोई कसर बाकी ना छोड़ी थी बददियानत टोले ने, और हाय हाय जमीर फरोश टोले ने। और बदकिस्मती ये है कि वो सारा इन्हीं स्कूलों कॉलेजों से निकला हुआ है, वो देहातों से नहीं है, वो बाजारों में नहीं। एक ताजर कितना को लूट ले, जिमीदारों को तो वैसे ही लूटना नहीं आता, उनके पास लूटने की चीज ही कोई नहीं। चलो किसी ने कोई दिंगा मुश्ती से कोई जमीन दबा ली, दुकान दबा ली, कोई हेरा फेरी कर ली, इससे ज्यादा कुछ नहीं। बड़ा अच्छा, ये सारी बात। तो आप हमारा कीमती सरमाया हो, आपका बनना सारे मुल्क का बनना है, आपका बिगड़ जाना सारे मुल्क का बिगड़ जाना है। तुम एक फर्द नहीं हो, एक घर के नहीं हो, पूरी कौम के हो, पूरी नस्ल के हो। एक इदारा जब कोई आप ही में से बच्चे आगे चल के इदारे चलाने वाले बनते हो, बड़े बड़े ओहदों पे जाते हो, तो अगर आप अल्लाह से डरने वाले होगे तो लाखों इंसान होंगे जो आपको हाथ उठा के दुआएं देंगे, और अगर सिर्फ आप अपने पेट पे हाथ मारने वाले होंगे तो लाखों इंसानों के मुंह से नवाले छिन जाएंगे और लाखों इंसानों के घरों के चिराग बुझ जाएंगे। आपके घर में घी के चिराग जलेंगे, लेकिन कब तक? तो आप हमारा कीमती सरमाया हो। मैं आपसे तकरीर करने नहीं, आपसे चंद बातें करने आऊं, हमारे बच्चे हो। ये दौर मैंने भी हॉस्टल लाइफ गुजारी, 11 साल की उम्र थी जब मेरे वालिद साहब ने मुझे लाहौर में सेंट्रल मॉडल स्कूल होता था, वो बड़ा अच्छा स्कूल था, वहां दाखिल किया था। तो पहले तो मैं शौक शौक में चला गया, और हम तो टाट के स्कूल से एकदम सेंट्रल मॉडल स्कूल में पहुंच गए, वो समझ ही ना है कहाँ आ गए, कहाँ हम टाट में बैठने वाले, कहाँ एकदम ऐसा सिस्टम जैसे यहाँ का है। तो वो हम बड़े परेशान, या अल्लाह ये मैं कहाँ आ गया। और उधर से उदासी चढ़े, तो दो तीन दिन के बाद उदासी शुरू हो गई, अब रिजाई में मुंह दे के रो ही जाए, रो ही जाए, रो ही जाए, या अल्लाह। अब मैं पहले दिन जो क्लास रूम में दाखिल हुआ, वो सारे शहरी लड़के, हम बिल्कुल निपट देहाती, मैं को या अल्लाह कोई और देहाती नजर आए तो मैं उसके पास बैठूं, ये तो शहरियों से मैं वैसे ही डर लगता था। तो मैंने सारे लड़कों को ऐसे देखा, 6D मेरा सेक्शन था और मोहम्मद अशरफ साहब वो मेरे क्लास इंचार्ज थे। तो मैं दाखिल होना सहमा सहमा, पहली दफा पतलून चढ़ाई, वो भी कहीं इधर से ढीली, इधर से ढीली, और मैंने देखा, सबको देखा। तो सबसे आखिर में ना
एक लड़का ऐसे करके बैठा था, ऐसे, और ऐसे से देख रहा था सबको, डरा हुआ ना। मैंने कहा ये देहाती है, मेरी तरह कोई फंसा हुआ है। तो मैं सीधा उसके पास जाकर बैठा। उस दिन उससे दोस्ती लगी। 1964 और अब 41 साल हो गए, आज तक उससे हमारी यारी निभ रही। वो सरगोधे के मेला फैमिली में से था। तो जब मैं करीब पहुंचा तो उसको शहरी लड़के छेड़ रहे थे ना, उसका जरा नाक था काफी लंबा, तो उसको तो चूहा, वो कहता थोड़ी मां ऊपर बच्चू होगा थोड़ी बहन हूँ। तो मुझे पक्का यकीन हो गया कि ये जो गालियां दे रहा है ना, ये बस मेरा ही बिरादरी है। तो मैं उसके पास जाके बैठ गया। तो अब उर्दू तो हमें आती कोई नहीं थी। मैं कह किथू दाए आंदा सरगोध दे दा। मैं कहले व्याज तेरी मेरी दोस्ती, मैं भी फंसे या तू भी फंसे, आज तो बाद आप इकट्ठे। तो बस एक ही डेस्क पे हम जो चले चले चले, फिर एक आध हमारा सेक्शन आगे जाके बदला, लेकिन आज तक हमारी दोस्ती पक्की है। तो आपको देखकर मुझे अपना वो बचपन और वो हॉस्टल वो स्कूल वो सारा कुछ, ऐसे जैसे माजी के पट सारे खुल गए हों और गर्दिश अयाम ने पीछे मुझे धक्का देकर अपने हॉस्टल में पहुंचा दिया हो, आप सबको देखकर वो मुझे अपना माजी याद आ रहा है। तो मैं ये आपसे कहने आया था कि इस जिंदगी गुजारने के कुछ उसूल हैं। एक नजरिया यूनान का था इस जिंदगी के बारे में कि ना इसकी कोई इब्तिदा है ना इसकी कोई इंतहा है, जो जैसे गुजारे ठीक। ये नजरिया 18वीं सदी में आके दम तोड़ गया जब साइंस ने इस बात को प्रूव किया कि नहीं, इसकी कोई इब्तिदा भी है और कहीं इसके इंतहा भी हो जाएगी। ये न्यूटन जब 1642 में पैदा हुआ और 1727 में वो मरा है, वो साइंस का नबी कहलाता है, साइंस का नबी, उसको अल्लाह ने दिया। और देखो बच्चों, ये इल्म जो है ना, ये किसी की विरासत नहीं, ना मगरिब की ना मशरिक की, जो मेहनत करेगा अल्लाह उसको दे देगा। मैंने उसके बारे में पढ़ा, वो घंटों ऐसे लेटा रहता था, कई कई घंटे ऐसे लेटा रहता था, कई कई घंटे, तो 5 मिनट नहीं ऐसे लेट सकते, करोड़ बदलते हैं। फिर एकदम जो उसके अंदर ख्याल जमा होते, ये कुर्सी पड़ी होती थी, सामने टेबल है, तो तेजी से उठता, कुर्सी पे बैठना भी भूल जाता और कलम उठा के खड़े होकर कई कई घंटे लिखता जाता लिखता जाता लिखता जाता। तो उसकी मेहनत पर अल्लाह ने उसको दुनिया का इल्म का थोड़ा सा खिड़कियां खोल दी। तो ये बात सामने आई कि भाई ये शुरू से नहीं है, कहीं से शुरू हुई है। कहां से शुरू हुई है, किसने शुरू की है, ये यहां आके अटक गए, क्योंकि उनके सामने ना कुरान का इल्म, ना आखरत का इल्म, ना शरीयत का इल्म। तो कुछ उनकी जो टूटी फूटी शरीयत बाकी है उसमें इतना, हाँ भाई इसको खुदा ने बनाया, इसको अल्लाह ने बनाया। 1711 में एक साइंसदान पैदा हुआ जर्मनी में, एडवर्ड ह्यूम, वो 1778 में मरा है। तो न्यूटन ने ये बताया कि ये कायनात एक साइंटिफिक तरीके से चल रही है, एक ऑटोमेटिक सिस्टम है जिसके तहत चल रही। वो खुदा का मुनकर नहीं था। ह्यूम ने आकर खुदाई का इनकार किया। उन्होंने कहा जब 2 और 2 4 है तो किसी खुदा को मानने की क्या जरूरत है कि उसने 2 और 2 को 4 किया, हम देख रहे हैं सब कुछ ऑटोमेटिक हो रहा है, कोई खुदा नहीं है। सबसे पहले दहरियत का तसव्वुर इस शख्स ने दिया कि अल्लाह कोई नहीं है, ये सब खुद ब खुद हो रहा है, खुद ब खुद हो रहा है। फिर 1809 में वो डार्विन पैदा हुआ। उसकी थ्योरी मैंने जाके सारी देखी, उसका म्यूजियम है पूरा लंदन में, उसका पूरा म्यूजियम है सारा मैंने जाके देखा। उसने एक और ही जोशा छोड़ दिया, उनका एक सेल पानी के कहीं किनारे कहीं से आ गया, कैसे आ गया, वो बढ़ते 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 ये सब कुछ बन गया, ये इंसान बन गया, ये पहाड़ बन गया, पत्थर बन गया। इसमें भी कोई नेकी बदी का कोई तसव्वुर नहीं है, ऑटोमेटिक पैदा हुआ, लिहाजा चलो भाई ठीक, खुद ब खुद हो गया, जो मर्जी करो जो मर्जी करो। एक तसव्वुर इस्लाम ने दिया, और भी बहुत से नजरियात, मैंने सिर्फ मिसाल के तौर पर आपको बता दिया। एक तसव्वुर इस्लाम ने दिया और बड़े खूबसूरत अंदाज में अल्लाह ने पहले हमसे सवाल किया, बोलो भाई अम खुलकु मिन गैर शय, तुम खुद ब खुद पैदा हो गए हो,
अपने आप बन गए हो, ये डार्विन थ्योरी, एक सेल अपने आप बन गया, और ये अनपढ़ साइंसदानों की थ्योरी के ये एकदम वो सेल मुख्तलिफ शक्लें बदलता हो, अपने आप ही ऐसे सब कुछ होता चला गया। तो अल्लाह इसको सवालिया अंदाज में 1400 साल पहले कह रहा है कि 1400 बरस के बाद ऐसे पागल लोग आएंगे। तो अल्लाह कहता अम खुलिकु मिन गैर शय, बोलो भाई तुम खुद ब खुद बने हो? तो इसका जवाब तो आज की साइंस ने दे दिया है कि नहीं, खुद ब खुद तो नहीं बने। फिर अल्लाह दूसरा सवाल करता है अम हुमुल खालिकून, क्या तुम अपने खालिक खुद हो? अब तूने अपने आप को खुद बनाया है, इसका जवाब भी नफी में है। हमने अपने आप को खुद कहां बनाया, हमें तो 4 साल की उम्र में पता चला कि हमारा कोई वजूद है। तो अल्लाह तीसरा सवाल करता है अम खलकुस समावाति वल अर्द, ये जमीन आसमान तुमने बनाया है? देखते नहीं कैसे तरतीब से है। एक थ्योरी है ना, आप पे ही बन गया, खुद ब खुद बन गया। इस नजरियों को भी साइंस ने आकर 1948 में गलत साबित किया। 1929 में कैलिफोर्निया में एक साइंसदान था, वो देख रहा था तो उसने पहली दफा देखा कि एक बड़े मुनज्जम रिदम के साथ ये सारी कायनात ऐसे फैल रही है, फैल रही है, और उनमें बड़ा एक रब्त है, बहुत ताकतवर रब्त है, वो फासलों का तनासब है। फिर इस पर उन्होंने मजीद तहकीक करते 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 1948 में वो इस नतीजे पर पहुंचे कि ये कायनात जीरो से बनी है, एक धमाके से बनी है, धमाके से। मैं साहिवाल में था, एक बच्चा आया मेरे पास FSC, उसके कान पर का हेडफोन सा था, कहा जी ये इंटरनेट से जुड़ा हुआ है, इस वक्त 700 लड़के आपकी बात सुनेंगे जो आप मुझसे करेंगे। एक यहूदी हमसे तलबीब से सवाल कर रहा है कि बिग बैंग के बारे में तुम्हारे कुरान में कोई बात है कि ये कायनात एक धमाके से वजूद में आई? क्या तुम्हारे दीन में कोई इसके बारे में दलील रोशनी है? तो अगर है तो मुझे बताओ, तो फिर मैं मुसलमान हो जाऊं। मैंने कहा पहली बात ये बच्चे कि हमारा कुरान साइंस की तस्दीक करने नहीं आया और साइंस को झुठलाने नहीं आया, हमारा कुरान हिदायत के लिए आया है, जिंदगी गुजारने का तरीका बताता है। कहीं कहीं वो दुनिया की चीजों को टच करता है, जहां वो टच करता है वो ऐसा सही टच करता है कि फिर उसे कोई चैलेंज नहीं कर सकता। तो इशारा हम कैस कर सकते हैं कि इससे इशारा होता है कि अल्लाह ताला कहते हैं हय्यिन अफला युमिनून, ये जो मेरे मुनकर हैं इनको पता नहीं है कि जमीन आसमान एक मिला हुआ मादा था, एक मिला हुआ रत्क, रत्क होता है चीज इस तरह आपस में मिल जाए कि पर उसे जुदा ना किया जा सके। जैसे गोश्त अलग है, सब्जी अलग है, नमक अलग है, मिर्च अलग है, जब हम उसको सालन बनाते हैं तो हर चीज मिक्स होकर अब नमक मिर्च हल्दी इसमें से नहीं निकल सकती, उसको अरबी में कहते हैं रत्क। कानता रत्कन, ये सब कुछ मिला हुआ था, और फतक उसको अलग अलग कर दें, फतक ना हुमा, फिर हमने इसको फाड़ा और इसको धमाके के साथ हमने इसको फैलाना शुरू किया। असर के बाद वो आया, कहने लगा जी वो यहूदी मुसलमान हो गया है, उस वक्त सुन के चला गया, फिर असर के बाद उसने आकर मुझे बताया कि जो वो मुसलमान हो गया। तो हमारे पास ये नजरिया नहीं है कि आप ही बन गए, हमारे पास ये नजरिया कि उसको अल्लाह ने बनाया है और एक निजाम के साथ। अच्छा, फिर एक पॉल डेविस साइंसदान था ऑस्ट्रेलिया का, उसने फिर एक और बात साबित की कि कोई बनाने वाला है, खुद नहीं बना, उसने डार्विन को गलत साबित किया। और दूसरे जो देहरिये, बहुत से देहरिये साइंसदान थे अब भी हैं, उन सब की बात को उसने गलत साबित किया कि ये धमाका किसी ने किया है, खुद नहीं हुआ। कि हर धमाके के बाद तखरीब होती है, धमाके से तो तखरीब होती है ना, कि ना कि तामीर। अगर मैं जाके अभी अपने मस्जिद में कहूं कि हम वो बैठे थे लॉरेंस कॉलेज की मस्जिद में, वहां हुआ धमाका, हर लड़का उड़ता हुआ अपने बेड पे जाके बैठ गया और प्रिंसिपल जाकर उड़ते हुए अपने ऑफिस की सीट में फिट हो गए, है कोई मानेगा इसको? मौल साहब पागल हो गए हैं, किसी बात कभी धमाका भी ऐसे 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 मुनज्जम तरीके से हुआ? धमाके से तो तोड़ फोड़ होती है, ना कि उससे कोई शक्ल वजूद में आती है या कोई तामीर वजूद में आती है। ये कायनात में वाहिद धमाका है जिसने इतने खूबसूरत अंदाज में कायनात को वजूद दिया कि कोई ये मानने पे तैयार नहीं है कि ये धमाका इतना अकलमंद था। धमाका तो पागलपन होता है ना, ठा हुई और ये उधर गया वो उधर गया। तो उसने ना फिर एक सेकंड को ना 1000 हिस्सों में तो तकसीम किया जा सकता है, 1000 से आगे फिर वो तकसीम नहीं होता।
तो उसने ये बात प्रूव की कि अगर हम फर्जी तौर पर एक सेकंड के 10 लाख खरब हिस्से कर दें, 10 लाख खरब हिस्से, जब धमाका हुआ था तो दो ताकतें पैदा हुई थी, एक ग्रेविटी और एक रफ्तार। एक रफ्तार पैदा होकर धमाके से चीज फैलती है ना, एकदम उभरती है, तो जब वो था तो उसमें दो ताकतें पैदा हुई, एक कशिश ग्रेविटी, एक रफ्तार स्पीड। अगर उस वक्त स्पीड ज्यादा हो जाती तो ये कायनात बिखर जाती, और अगर उस वक्त कशिश और ग्रेविटी ज्यादा हो जाती तो ये कायनात फिर सिमट के फिर जीरो हो जाती। इसमें अगर एक सेकंड के 10 लाख खरब हिस्से किए जाएं और 1/10 लाख खरब सेकंड के बराबर अगर रफ्तार बढ़ जाती तो कायनात बिखर जाती, और अगर ग्रेविटी बढ़ जाती तो कायनात जीरो हो जाती, तो ये कोई कैसे तस्लीम करे कि ये ऑटोमेटिक हो गया, ये खुद ब खुद हो गया? कोई तो है, कोई तो है, और वो कौन है? यहां आके वो अटक जाते हैं। तो हमारे ये इस बच्चे से भी पूछो तो कहेगा अल्लाह ने जमीन बनाई, अल्लाह ने आसमान बनाया। तो उसको अल्लाह ने यूं जवाब दिया, इन रब्बकुमुल्लाह अल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ फी सित्तति अय्याम, तेरा अल्लाह है जिसने जमीन आसमान 6 दिन में बनाए, थुम्मा स्तवा अलल अर्श, फिर अर्श पे तख्त बिछाया, युग़शी लैल नहार, फिर दिन और रात का निजाम चलाया, यतलबहु हसीफा, दिन आगे चलता है रात पीछे चलती है, और फिर अश्शम्स वल क़मर वन नुजूम मुसख़्ख़रातिन बिअम्रे, फिर उसने सूरज चांद सितारों को अपने ताबे कर दिया। तो हमारे लिए एक जवाब आसान हो गया कि सबका बनाने वाला अल्लाह है। पहाड़ कैसे बन गए? कवल जिबाल अरसाहा, अल्लाह ने गाड़ दिए। पानी कैसे बन गया? का अल्लाह ताला ने बनाया। फसालत औदियतुम बिकदरहा, जमीन कैसे बन गई? वल अर्द फरशनाहा फनिअमल माहिदून, अल्लाह ने बना दी। मीठा पानी कहां से आया? वो भी अल्लाह ने बनाया। हाजा अज़बुन फुरातुन साइगुन शराबहू, कड़वा किसने बनाया? का वो भी अल्लाह ने बनाया। वहाजा मिल्हुन उजाज, ये कड़वा बदबूदार। अल्लाह ने कड़वे पानी को ना बतौर नेमत के जिक्र किया कि समंदरों का पानी हमने कड़वा बनाया, दरियाओं का पानी हमने मीठा बनाया। ये हमारे लिए क्या मजा है, ये हमारे लिए क्या नेमत है? अगर समंदर के पानी मीठे होते तो ये बदबूदार हो जाते, और एक पानी का तालाब गंदा हो जाए ना तो सारा गांव मुसीबत में आ जाता है। 7 समंदर का पानी गंदा हो जाता और बदबूदार हो जाता तो हमें तो मरी में बैठना ही मुश्किल हो जाता, यहां लोग मर रहे होते। तो अल्लाह ने उसमें तेजाब पैदा कर दिया जो उसकी गंदगी को जलाता रहता है, जलाता रहता है, जलाता रहता है। फिर उसमें अल्लाह तूफान उठाता है, मौजें उठाता है, लहरें उठाता है। कोई थोड़ी बहुत चीज बने भी सही तो पानी की आपस की तूफानी टकराव से अल्लाह उसको भस्म कर देता है। अब ये नमक आता कहां से है? इसमें नमक हर वक्त कहां से आता रहता है? अगर तो अल्लाह हमारे जिम्मे लगाता, हाँ भाई पानी को कड़वा रखो वरना ये तुम्हें तबाह कर देगा, इसकी बदबू तुम्हें बर्बाद कर देगी, तो फिर इंशाल्लाह लॉरेंस कॉलेज वाले सारे खेवड़ा की कान के आगे खड़े होते, ट्रक भर रहे होते जी, सबकी बारियां लगी होती, जिम्मेदार ताजर, अल्लाह ने हमें इतना नमक दिया, पूरी दुनिया में इतना नमक किसी के पास कोई। तो अल्लाह ने क्या किया, जमीन को थोड़ा सा जनूब की तरफ झुका दिया और उधर समंदर कर दिए, और पहाड़ों को शुमाल की तरफ कर दिया, ऊपर बर्फ जमा दी। फिर जमीन के झुकाव से फायदा उठाते हुए अल्लाह पाक ने पानी को जनूब की तरफ बहाना शुरू किया, पहाड़ों पे बर्फ पिघली, वो नदी नालों में बदली, चश्मे शामिल हुए, झरने शामिल हुए, आबशारें शामिल हुई, वो पानी एक ताकत के साथ पत्थरों से टकराता हुआ और बल खाता हुआ, एक हुसन भी अल्लाह ने बना दिया, खूबसूरती भी बना दी। लोग नारान की झील देखने जा रहे हैं, हालांकि इतना सफर, मुसीबत खाने, पत्थर पहाड़ टकरें, फिर भी जा रहे हैं, जा रहे हैं, जा रहे हैं। वहां से ये पानी जब मैदान में आता है तो जमीन में नमक है, तो ये पानी क्या करता है, जमीन की रगों से नमक को खींचता है, खींचता है, खींचता है, और पूरे ट्रॉले बनकर टनों टन दुनिया के सारे दरिया नमक समंदर में फेंक रहे हैं। रोजाना करोड़ों अरबों टन अल्लाह ही जाने पानी समंदर में नमक को फेंकता रहता है, फेंकता रहता है। समंदर कड़वे रहते हैं और हम मजे में रहते हैं, अगर ये मीठे हो जाते हम बर्बाद हो जाते। सारे शहर का पानी कड़वा हो, जहां से नहर गुजर रही है वहां नल का खोदो पानी मीठा होगा,
फैसलाबाद में मेरी रिहायश है, मेरा इलाका खानेवाल है, रिहायश मेरी फैसलाबाद। तो वहां सारे शहर का पानी गंदा है, उसमें से एक नहर गुजर रही है, उस नहर के दोनों तरफ जितने नलके हैं सबका पानी मीठा, चूंकि पानी बहता रहता है और उसके अंदर के नमक को खींच के आगे चलता रहता है, चलता रहता है, चलता रहता है। तो ये हमें अल्लाह ताला ने जवाब दिया, अम खुलकु मिन गैर शय, क्यों भाई आप ही बन गए खुद ब खुद, अगर खुद ब खुद बने तो जाओ जो करना है मर्जी करो। नहीं अल्लाह खुद ब खुद तो नहीं बने, हेच चीजे खुद ब खुद चीजे नशुद, हेच आहिन खंजरे तेगे नशुद, हेच हलवा ई नशुद उस्ताज कार, ता गुलाम शक्र रेजे नशुद, मौलवी हरगिज नशुद मौला रूम, ता गुलाम शम्स तबरेजे नशुद। कोई चीज खुद ब खुद तो है नहीं। तो फिर अल्लाह ताला हमसे कहता हूं पता तो करो तुम्हें किसने बनाया है, ये बहुत बड़ा जिंदगी का सवाल है, तुम्हें किसने बनाया, तुम्हें कौन मौत देता है, तुम क्यों पैदा होते हो, तुम कहां जा रहे हो। ये इल्म मेरे बच्चों कॉलेजों स्कूलों में नहीं पढ़ाया जा रहा, ये इल्म अल्लाह ने बतौर मुसलमान के हम पर फर्ज करार दिया, और फिर अल्लाह ताला ने कुरान के जरिए से हदीस पाक के जरिए से उसे महफूज कर दिया। तो जिंदगी का सफर शुरू करने से पहले ये तय करो कि तुमने जिंदगी गुजारने कैसी है। तुम अच्छे डॉक्टर बनो, अच्छे इंजीनियर बनो, अच्छे साइंसदान बनो, ये हमारी जरूरत है, लेकिन तुम अच्छे इंसान बनो, अच्छे मुसलमान बनो, ये तुम्हारी जिंदगी का मकसद है, तुम्हारे इस अच्छा बनने पर हमारी जिंदगी का दारोमदार। एक डॉक्टर आए हैं मेयो हॉस्पिटल के, वो एमएस हैं, पहले भी एमएस आए, सारे अस्पताल में दवाइयां फ्री तकसीम होने लग गई, हर मरीज का इलाज फ्री हो रहा है, सारी दुनिया में ऐसा नहीं हो रहा, सारी दुनिया में ऐसा नहीं हो रहा। और मेयो हॉस्पिटल के 18 ऑपरेशन थिएटर हैं, सब में दवा मुफ्त जारी, एक सस्ती से सस्ती दवा से लेकर एक एक लाख की दवा मुफ्त एक मरीज पे लग रही है, कि एक डॉक्टर सही इंसान आ गया। और उसने जितना पैसा, मैंने उससे पूछा, मेरा दोस्त है, मैंने कहा इतने पैसे कहां से खर्च कर रहे हो, कहा जो हुकूमत फंड देती है उसी से खर्च कर रहा हूं। और कहने लगे, मजे की बात बताऊं, पहले एक रुपए की दवाई मरीज को नहीं मिलती थी और खर्चा ज्यादा था, और अब तमाम हॉस्पिटल को दवा फ्री जा रही है और हर साल के आखिर में 5 करोड़ 6 करोड़ हमें बच रहा है, हर शय फ्री करके 6 करोड़ 7 करोड़ बच रहा है। और उस वक्त हर शय पैसे पे थी और पैसे घटते थे, कि एक इंसान, एक सही मुसलमान अल्लाह से डरने वाला है। अब मैंने उसे सारे हॉस्पिटल का राउंड किया, बाहर बैठे गरीब लोग झोलियां उठा उठा के उसको दुआएं कर रहे थे। और पहले क्या होता था कि डॉक्टर कहते ये दवा लाओ, वो भाग के जाते, फिर कहते ये दवा लाओ, अंदर मरीज स्ट्रेचर पर पड़ा हुआ है, उसका स्पिरिट चीरा हुआ है, तो भाग के जाते, फिर वो दवा लाते, जब पैसे खत्म हो जाते तो फिर औरत अपने कान की बालियां उतार के देती, हाथ की चूड़ियां उतार के देती और दवा लेकर आती, और फिर भी दवा पूरी ना होती और मरीज स्ट्रेचर पर ही मर जाते थे। और अब 5000 का टीका दिल के अटैक का होता है, इमरजेंसी में कोई हार्ट अटैक का पेशेंट आ जाए, मालदार आ जाए, गरीब आ जाए, उसको वो टीका मुफ्त लगाया जाता, उन्हीं पैसों में कि एक अल्लाह से डरने वाला डॉक्टर आ गया। तो हम ये चाहते हैं कि आप अपने अपने जो जो आपकी लाइन आप अल्लाह ताला आपके नसीब में करे, डॉक्टर इंजीनियर साइंसदान और अच्छा अफसर जो भी आप बने, लेकिन पहले आप अच्छे मुसलमान बने ताकि आप किसी का दर्द महसूस कर सकें। एक बहुत बड़ा डॉक्टर था, पहला न्यूरो सर्जन पाकिस्तान का, पहला न्यूरो सर्जन कराची का था। उसके पास एक शख्स आया, कहा जी एक मरीज एक्सीडेंटल मैंने उठा के उसको इमरजेंसी में लाया हूं, आप बराए मेहरबानी उसको देख ले। तो उस डॉक्टर ने कहा पहले मेरी फीस रखो फिर मैं देखने जाऊंगा। उसने कहा मैं तो राहगीर हूं, मुसाफिर हूं, मेरे जेब में पैसे नहीं है, तो आप तसल्ली रखें मैं आपको पैसे दे दूंगा, नौजवान है बिल्कुल, आप बराए मेहरबानी देख लें। उसके सर में चोट आई, कहीं पहले मेरी फीस रखो मैं फिर जाऊंगा, ये तकरार हो रहा है, वो नहीं मान रहा। तो आखिर उसने कहा अच्छा ये मेरी चाबी गाड़ी की आपकी हो गई, मैं आपकी फीस आपको अदा करके अपनी गाड़ी की चाबी ले जाऊंगा, गाड़ी आपके घर छोड़ जाऊंगा। ठीक, गाड़ी में बैठा के जब पहुंचे तो आगे डॉक्टर साहब का अपना बेटा और मर चुका था।
और एक ही बेटा था, एक ही बेटा, और वो मर चुका था। डॉक्टर साहब पागल हो गए, जिसके लिए कमाया था वो ही हाथों में चला गया। तो वो डॉक्टर ज्यादा थे, इंसान कम थे, तो अपने ही बेटे को मार दिया। और एक इंसान आया, मुसलमान आया, तो उसने सारे हॉस्पिटल में दवाएं फ्री कर ली और उल्टा पैसा बचा के दिया गवर्नमेंट को। तो इस वक्त मेरे अजीजों, जो बाहर हो रहा है ना, सिवाय इसके कि पैसा इकट्ठा करो, पैसा इकट्ठा करो, इसके सिवा और कुछ नहीं हो रहा। तो देखो, तुम अल्लाह से डरने वाले बनो, अल्लाह के खौफ से अपने शोबों में चलो, तो अल्लाह तुम्हें इज्जत देगा, तुम्हारे मुकद्दर का रिस्क कहीं नहीं जाता। तो अल्लाह ताला हमसे पूछता है, खुद ब खुद पैदा हुए? नहीं। अपने खालिक खुद हो? नहीं। जमीन आसमान तुमने बनाया? नहीं। तो फिर पता तो करो है कौन। तो अल्लाह ने जवाब दिया, वो अल्लाह है। अब दूसरा सवाल पैदा होता है, मुझे क्यों पैदा किया, मैं क्यों आया हूं? तो इसका भी अल्लाह ने जवाब दिया, वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, तुम इसलिए आए हो कि मेरे बंदे बन जाओ। तीसरा सवाल है कि ये मौत क्यों आ जाती है, मौत क्या चीज है? इसके 200 जवाब लिखे पड़े हैं साइंस की किताबों में, 200 जवाब। मौत क्या है? हीन मौतिहा वल्लती लम तमुत फी मनामिहा। अल्लाह है जो जिस्म में से रूह को निकाल लेता है और इंसान मर जाता है। ऐसा ताकतवर जवाब कि कोई इसको चैलेंज नहीं कर सकता। मौत क्यों आती है? अल्लाह रूह निकालता है। मौत के बाद क्या होगा, इसका जवाब भी दुनिया में किसी के पास कोई नहीं। सारी दुनिया के अकल वाले कहते हैं हैयाता लिमा तुअदून, कुरान इसको खुद बता रहा है, हैयाता लिमा तुअदून, ओए मौत के बाद कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, बस यही मौज मेला कर लो, नाच लो, गा लो, यही है जो कुछ है, आगे कुछ नहीं। इन्हीं इल्ला हयातुन दुनिया, यही दुनिया की जिंदगी है। ममा नहनु बिमबऊसीन, मौत के बाद कोई जिंदगी नहीं। लेकिन हमारे अल्लाह ने जवाब दिया कि नहीं, फइन्नमा हिया जजरतुन वाहिदा फइदा हुम बिस्साहिरा, एक आवाज से तुम्हें मारूंगा और उसी आवाज से तुम्हें उठाऊंगा और तुम मेरे सामने खड़े होगे। और फिर फरीकुन फिल जन्नत व फरीकुन फिस सईर, एक को जन्नत का फैसला करूंगा, एक के लिए आग का फैसला करूंगा। तो ये अल्लाह ने हमें दिया। अब मेरे बच्चों, हमारे सामने सिर्फ यही नहीं कि हमने कमाना है या हमने डॉक्टर बनना है, ब्यूरोक्रेट बनना है, 22वें ग्रेड तक पहुंचना है। आए हाय, एक हमारे थे वाले साहब के दोस्त जमींदार, उनका बेटे ने ना टॉप किया इसमें, टॉप क्या किया बल्कि सारे रिकॉर्ड तोड़े, वो CSS के एग्जामिनेशन में टॉप किया और सारे रिकॉर्ड पिछले तोड़े। तो उनके वालिद से मुलाकात हुई ना, तो कहने लगे इंशाल्लाह मेरे बेटे ने सेक्रेटरी बनना ही बनना है, इतने खुश। वो अफसर तो बड़ा बन गया। कुछ अरसा पहले फरमाने लगे, जिस बेटे की खातिर सब कुछ कुर्बान किया उसी बेटे ने मुझे जबा कर दिया। वो CSS में तो टॉप कर गया लेकिन वो इंसान ना बना। तो बाप पर और माँ पर वो चढ़ाइयां की कि माँ बाप 8-8 आंसू रोए कि बेटा इससे तो अच्छा था तो अनपढ़ रहता, हमारी खिदमत तो करता, तुझे पढ़ा के हमने क्या पाया। तो मेरे अजीजों, हमें एक रास्ते पर चलना है, उससे दाएं बाएं हम नहीं हो सकते, जिसको अल्लाह ने इस्लाम का नाम दिया है, जिसके चलने से आगे जाकर अल्लाह ताला हमें आखरत में जन्नत देगा, दुनिया में खूबसूरत और बेहतरीन जिंदगी देगा। उसके कुछ आदाब हैं जिसको हम सीखेंगे तो हम अच्छे इंसान भी बनेंगे, अच्छे अफसर भी बनेंगे। सुल्तान महमूद गजनवी, दुनिया में चार बड़े बादशाह गुजरे हैं, चार बड़े बादशाह। टॉप लिस्ट पर है चंगेज खान, उसके बाद है महमूद गजनवी, उसके बाद है सिकंदर यूनानी और उसके बाद है तैमूर लंग। इसमें दो मुसलमान हैं, दो काफिर हैं। सिकंदर यूनानी तो ईसा अलैहि सलाम से भी पहले था, तो 355 कबल मसीह उसका इंतकाल हुआ और सिर्फ 33 बरस की उम्र में, वो 13 जून 353 कबल मसीह बाबुल में वो मलेरिया बुखार में मर गया। सारी दुनिया में जुल्म करके खोपड़ियां खड़ी कर दी और अल्लाह ने जो पकड़ा
33 साल की उम्र, कहने लगा है कोई मुझसे मेरी सारी सल्तनत ले ले और मुझे यूनान पहुंचने की मोहलत दे दे। लेकिन वो रास्ते में मर गया। उसका बेटा मुल्तान में कत्ल हो गया था, मुल्तान की लड़ाई में उसने मुल्तान फतह, उसका एक ही बेटा था वो यहां कत्ल हुआ। उसकी सल्तनत 3 सरदारों में तकसीम होकर जेर जबर हो गई। चंगेज खान ने हुकूमत की बुनियाद रखी बड़ी ताकतवर, लेकिन 40 साल के बाद उसकी सारी नस्ल मुसलमान हो गई। महमूद गजनवी ने 34 बरस हुकूमत की और दुनिया में नंबर 2 वो बादशाह है फातह के लिहाज से। 34 बरस हुकूमत की, सुल्तान का लकब पाया, न वो किसी मस्जिद का इमाम था, न किसी वो खानकाह में पीर था, न किसी गद्दी वो गद्दी नशीन था, न वो किसी कोने में बैठ के अल्लाह अल्लाह करने वाला था। 34 साल दुनिया पर हुकूमत की। 1974 में गजनी में जलजला आया, उसकी कबर फट गई। उसकी कबर को रेपर करने के लिए ना उसको साफ किया तो क्या देखा, ताबूत सही सलामत पड़ा हुआ है। ताबूत को खोला तो क्या देखा, सुल्तान महमूद ऐसे कबर में पड़ा है जैसे आज किसी ने कबर में रखा हो। कबर सिर्फ शहीद को छोड़ती है, बस शहीद या नबी, उसके बाद जिसको अल्लाह चाहे, वरना नेक से नेक की हड्डियां गल जाती हैं। सुल्तान महमूद शहीद भी नहीं हुआ, नबी भी कोई नहीं है, 34 साल का हुक्मरान है, क्या अमल करके गया कि हजार बरस के बावजूद कब्र की मिट्टी उसको हाथ नहीं लगा सकी। और एक फ्रेंच उन्होंने बुलाया था माहिर खोलने वाला ताबूत, तो उसने जब देखा ना तो वो तो पलट के पीछे बेहोश हो गया कि सुल्तान महमूद ऐसे पड़े थे कि उनका सीधा हाथ दिल पर रखा हुआ था और कफन यहां तक आया हुआ था और ऐसे था जिस्म जैसे सोया हुआ आदमी होता है, जिधर मोड़ो उधर मुड़ जाता था। 34 बरस की हुकूमत के बाद हजार बरस कब्र में जिंदगी गुजार कर मट्टी उसको हाथ नहीं लगा सकी। तो मेरे अजीजों, मेरे बच्चों, तुम अल्लाह के नेक बंदे बन के जिंदगी गुजारो। जो मकसद है जिंदगी, वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि अल्लाह बस तेरे बंदे बन जाए। अल्लाह के बंदे बनने के लिए चंद बातें हैं जिसको सूरह लुकमान में अल्लाह ताला ने बाप की हैसियत से, उस्ताद की हैसियत से, बच्चे से बात करते हुए हमें सबक दिया है। ये हर टीचर को, हर प्रिंसिपल को, हर उस्ताद को ये रुकू याद होना चाहिए और हर बच्चे को भी याद होना चाहिए। वह इफ़्क़ाला लुकमानु लिबनिही वहुवा यअज़ुहु, जब लुकमान ने अपने बच्चे को नसीहत की। अल्लाह ने हमें यह नसीहत क्यों सुनाई है कि तुम अपनी नस्ल को इन बुनियादों पर उठाओगे। वो क्या है, पहली नसीहत क्या है, या बुनैया ला तुशरिक बिल्ला, मेरे बेटे शिरक न करना, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, अल्लाह के सिवा कोई काम करने वाला नहीं है, अल्लाह के सिवा किसी के हाथ में कुछ नहीं। जब तुम टूट कर दिल से मांगोगे अल्लाह गैब से करेगा। मुझे एक बचपन का वाकया याद आ गया। मुझे बचपन में ना कहानियां पढ़ने का शौक ज्यादा था और स्कूल की किताबें पढ़ने का शौक था ही कोई, तो मेरी उसमें बड़ी पिटाई होती थी। जब भी वो मैं पकड़ा जाता तो मैं कोई ना कोई कहानी की किताब पढ़ रहा होता था, तो माँ ने ज्यादा मारा, अब्बा ने कम मारा। तो वो हर कहानी को एक किताब के आगे ना अगली किताब का इश्तिहार होता था। तो मैं तुम्हें क्या बताऊं, वो अगली किताब का मैंने इश्तिहार पढ़ा तो मैं कहूँ अब मैं खरीद भी नहीं सकता हूँ, कह भी नहीं सकता हूं, कहूंगा तो पिटाई होगी। और वहां हमारा कस्बा तलंबा, वहां वो मिलती मुल्तान से उरे मिलती नहीं थी, मुल्तान हमसे 60 मील दूर, और जाने का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। तो मैं रोजाना जब स्कूल जाता ना तो मैं कहता या अल्लाह किसी जिन को भेज जो बुक स्टॉल से किताब उठाए मेरी टेबल पर रख दे। ये मैं जाते जाते दुआ करता। फिर जब स्कूल से छुट्टी हुई तो मैं कहता या अल्लाह किसी जिन को भेज दे जो बुक स्टॉल से किताब उठाए और मेरी टेबल पे रख दे, ना मेरी माँ को पता चले ना मेरे बाप को पता चले। आप यकीन मानो मैंने एक महीना ये दुआ मांगी रोज, छोटा सा बच्चा मैं, 6-7 साल मेरी उम्र, 8 साल, मैं दुआ मांगता जाता, दुआ मांगता था। अल्लाह की कसम एक दिन मैं आया तो मेरे टेबल पर वो किताब पड़ी हुई थी। मेरे मां बाप तो लेके दे नहीं सकते, वो तो उल्टा मुझसे मेरी पिटाई करते थे। एक दफा मैंने चोरी छुपे किताबें खरीदी, मुझे बड़ी पिटाई हुई थी मेरी, वो किताबें भी छिन गई और पिटाई भी नकद हुई। तो मैं मां बाप से तो कह नहीं सकता था। तो एक महीने के बाद मैं क्या देखता हूं कि मेरे टेबल के ऊपर वो किताब पड़ी हो, मेरी मां करीब से गुजरी, मेरा तो और दिल नीचे चला गया। मैंने कहा इधर इसकी नजर पड़ गई तो फिर पिटाई होगी। जो मैं थोड़ा सा आगे मैंने झपट्टा मार के किताब उठो भाग गया बाहर, फिर उसको छुपाया, फिर किस्तों में उसको पढ़ा।
ये ला इलाहा इल्लल्लाह, जब तुम अल्लाह पर एतमाद करके हाथ उठाओगे तो अल्लाह कभी तुम्हारे हाथ खाली ना भेजो। अल्लाह मेरे साथ है, अल्लाह मेरे साथ है, ये पहला सबक है ला इलाहा इल्लल्लाह, जो अल्लाह ने अपने फजल से दे दिया कि हम छोटे-छोटे हमारी माओ ने हमें ला इलाहा इल्लल्लाह सिखाना शुरू किया, अल्लाह सिखाना शुरू किया। तो किसी भी मुसलमान बच्चे बच्ची बड़े छोटे के लिए जिंदगी का सबसे पहला सबक है कि उसका ताल्लुक अल्लाह से हो, तो अल्लाह की अजमत हैबत से उसका दिल भर जाए। दूसरा सब अल्लाह के बाद किसका हक बनता है, तो अल्लाह ने कहा वसैनल इंसान बिवालिदैहि, कि हमने तुम्हें ना तुम्हारे माँ बाप के बारे में खास तौर पर नसीहत की है, जिक्र किया माँ बाप का और आगे तफसील में गए, माँ को सिर्फ जिक्र किया। हमलतहु उम्मुहु वहनन अला वहनन, तेरी माँ ने तुझे उठाया बड़े दर्दों के साथ, ये वहनन अला वहन दर्दों के साथ, लेकिन अरबी जुबान बड़ी खूबसूरत है, ये तर्जमे से इसकी असल ताबीर सामने नहीं आती, इसका अल्लाह ताला क्यों कह रहा है। ओहो हाय हाय, ये है ना मेरी हथेली, इस पर आप चीजें रख दो, तो जब ये जगह पुर हो जाएगी ना तो उसके बाद रखने की जगह कोई नहीं इसके ऊपर, तो अब इसके ऊपर चीजें रखी जाएंगी, ऊपर रखी जाएंगी इसे। तो अल्लाह ताला ये कह रहा है अपने माँ बाप की खास तौर पर खिदमत करो, और खास तौर पर माँ की, क्यों कि तेरी माँ ने तुझे उठाया दर्दों पर दर्द रखते हुए, उसका सारा बदन जब दर्दों से भर गया, और अभी दर्द आ रहे हैं वो तो खत्म नहीं हुए, 9 महीने के दर्द चल रहे हैं, तो जब उसके बदन का रुआ रुआ रोंगटा रोंगटा बाल बाल दर्दों से भर गया, तो फिर ऊपर दर्द की तय लग दी गई, 2.5 साल तेरे दूध छुड़ाने तक उसने ये दर्द सहे। लिहाजा देखो खबरदार, अपनी माँ बाप के आगे चूं भी ना करना, ला तकुल लहुमा उफ, उनके आगे उफ भी ना कर। इतने खूबसूरत अंदाज में अल्लाह ने माँ बाप का हक समझाया है, अनिश्कुरली वली वालिदैक, मेरे आप बच्चे हो, मैं तुम्हें अरबी समझा नहीं सकता हूं, अनिश्कुरली वली वालिदैक, अल्लाह इसमें कितनी ताकत से कह रहा है, एक ही ब्रैकेट में अल्लाह अपने आप को और माँ बाप को ला रहा है कि मेरा और अपने माँ बाप का शुक्र गुजार बन। अब मेरी और आपकी, मेरी भी बदकिस्मती रही कि मैं 11 साल की उम्र में माँ बाप से जुदा हो गया, और आपकी भी ये एक बदकिस्मती भी है कि आप माँ बाप की से दूर हो, उनकी खिदमत से दूर हो, छुट्टियों में ये सारी कसर पूरी किया करो। एक आदमी आया कहा या रसूल अल्लाह, मैंने अपनी माँ को कंधे पे बिठा के हज कराया है, कभी आप अल्लाह आपको हज पे ले जाएगा तो आप देखना कितना मुश्किल सफर, अब तो सड़कें हैं फिर भी मुश्किल है, कोई 16 मील बनता है मक्का से जो मीना का वो जो अरफात है वो किस्तों में चौंक के जाते हैं, 15-16 मील का सफर है और वो पहाड़ पहाड़ थे। कहा मैंने अपनी माँ को कंधे पे उठाया, हज कराया, तवाफ कराया, अब मैंने अपनी माँ का हक अदा कर दिया। तो हमारे नबी ने फरमाया तूने अभी माँ का जो दूध पिया था ना 2 साल, उसमें से अभी एक घूंट का हक भी अदा नहीं किया, एक घूंट। और इससे भी बड़ी बात बताऊं, उबैदुल्लाह बिन उमेर के पास एक शख्स आया, कहा जी मैंने अपनी माँ को खुरासान से उठाया, खुरासान ही अफगानिस्तान में, और यहां से मैं उसको लेके चला हूं, मैंने उसको हज करवाया और कंधे पे ही लेके चला हूं सारे सफर में, तो क्या अब मैंने अपनी माँ का हक अदा कर दिया? तो उन्होंने इरशाद फरमाया अभी एक घोंट दूध का हक अदा नहीं हुआ। और अब्दुल्ला बिन उमर तवाफ कर रहे थे, एक बद्दू तवाफ करके ना अपनी माँ को कंधे पे बिठा के तवाफ कर रहा था, तो जब तवाफ खत्म होने लगा तो उसने माँ को ऐसे क्या अम्मा तेरा हक अदा हो गया, तेरा हक अदा हो गया? तो अब्दुल्ला बिन उमर ने फरमाया तेरी माँ ने तुझे थक थक कर जो हजारों नहीं करोड़ों लंबे लंबे सांस लिए थे ना, अभी उसमें से एक सांस का भी हक अदा नहीं हुआ। जो माँ बाप का हक नहीं पहचानता वो कभी दुनिया में कामयाब नहीं हो सकता। और मेरे बच्चों, माँ बाप के बाद दूसरा बाप उस्ताद होता है, बाप के बाद दूसरा जो बाप है वो उस्ताद होता है, जो उस्ताद के आगे सर झुकाएगा अल्लाह उसको उसके इल्म में नफा अता करे। तो अल्लाह ताला ने दूसरी चीज जो बतौर इंसान मुसलमान और अच्छा कामयाब इंसान होने के हमें दी है वो माँ बाप की खिदमत और माँ बाप की इताअत दी है। मूसा अलैहिस्सलाम ने एक दफा अल्लाह ताला से कहा या अल्लाह मेरा जन्नत का साथी कौन है? तो अल्लाह ताला ने कहा वो फलाना कसाई, कसाई ना गोश्त बेचने वाला। तो मूसा अलैहिस्सलाम बड़े हैरान हुए, कसाई मेरा साथी कैसे बना दिया? वो अल्लाह ताला कहते हैं भाई फला मुजाहिद फला
गाजी और फलां आलिम, फलां पीर, फलां बुजुर्ग तेरा जन्नत का कहने। कसाई, कसाई तो वैसे ही आपको पता है छुरी हर वक्त उनके हाथ में होती, उनका वैसे ही दिल सख्त हो जाता। तो मूसा अलैहिस्सलाम देखने चले गए, मैं देखूं तो वो कौन सा कसाई है जो जन्नत में मेरा साथी बन गया है। तो देखा एक कसाई ऐसे बैठा चौकड़ी मार के अपना गोश्त काट रहा है, बेच रहा है। देखते रहे देखते रहे, जब वो उसका गोश्त खत्म हो गया ना, तो उसने टुकड़ा उठाया एक गोश्त का और थैले में डाल के चल दिया। तो मूसा अलैहिस्सलाम कहने लगे मैं तेरे साथ आ सकता हूँ? उसको नहीं पता ये मूसा है। कहने लगा आ जाओ। वो घर गया, उसने जाके वो गोश्त की बोटियां बनाई, फिर हांडी पे चढ़ाया और उधर आटा गूंदना शुरू किया। फिर आटा गूंदने के बाद रख दिया, वो थोड़ा सा नरम होने में उसके लिए छोड़ दिया। फिर हांडी पे आ गया, उसको पकाया, इतने में आटा नरम हो गया तो उसने उसकी रोटियां पकाई, फिर उसको प्लेट में सजाया, थाली में सजाया और ट्रे उठाकर, एक बूढ़ी औरत ऐसे लेटी पड़ी थी उसको उसने उठा के कंधा दिया और नवाले बना बना के उसको खिलाता रहा खिलाता रहा। फिर जब उसने खा लिया तो उसने उसका मुंह साफ किया, तो उसने कुछ कहा, औरत ने कुछ कहा, उसने हटा दिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ये कौन है? कहा जी मेरी माँ है, बहुत ज़ईफ हो गई है, मैं सुबह जब जाता हूँ सारी इसकी खिदमत करके जाता हूँ, फिर अपने काम पे जाता हूँ, शाम को जब वापस आता हूँ पहले इसको खाना खिलाता हूँ, इसके बाद अब मैं अपने बच्चों को खाना खिलाऊंगा देखूंगा। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ये क्या कह रही थी जब तू मुंह साफ कर रहा था लिटा रहा था, ये कुछ कह रही थी? वो कहने लगा जी ये पागल माँ है, पागल माँ है, जब भी मैं उसकी खिदमत करता हूँ शुरू हो जाती, अल्लाह ताला तुझे जन्नत में मूसा का साथी बनाए, मैं कहाँ और मूसा कहाँ है, मैं कित्थे थे मूसा कित्थे हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा नहीं नहीं, तेरी माँ ने तेरा काम बना दिया है, मैं ही मूसा हूं, तुझे देखने आया हूं। तो मेरे अजीजों हम भी बस, अल्लाह माफ करे, मुझे भी याद आया जब पैसे खत्म होते थे ना उसी वक्त ही मैं खत लिखा करता था, इतने पैसे भेज दें। तो एक दिन मेरे बाप कहने लगे बेटा बस जब पैसे खत्म होते हैं तो उसी वक्त ही खत लिखते, आगे पीछे तो कभी तो ना मैं खत लिखा ही नहीं है। तो मेरे ख्याल तुम भी ऐसा ही करते होगे, जब पैसे खत्म होते होंगे फिर खत लिखते होगे। तो अगर तुम उनकी खिदमत अब तो करनी, उनको हर हफ्ते खत लिखो, हर हफ्ते नहीं लिखते हो, हर दो हफ्ते के बाद खत लिखो, उनका हाल पूछो, अपना हाल दो, अपने माँ बाप के लिए दुआ करो। मुझे एक नौजवान मिला, बड़ा जिम्मेदार का बेटा, कहने लगा मौलाना मेरी आज तक कोई दुआ रद्द नहीं हुई, मैं जो दुआ मांगता हूँ कबूल हो जाती। मैंने कहा तुम्हारे पास क्या नुस्खा है हमें भी बता दो। कहा जी मैं एक तो रोजाना अपने माँ बाप को रात को जब वो सोते हैं ना तो अपने बाप को भी दबाता हूँ, अपनी माँ को भी दबाता हूँ, और जब मुझे कोई दुआ मांगनी होती है तो उनको दबा कर फिर उनके कदमों में बैठ जाता हूँ, पहले अपने बाप के पाँव अपने मुंह पे मलता हूँ और उसको चूमता हूँ, फिर माँ के पाँव अपने मुंह पे ऐसे मलता हूँ फिर चूमता हूँ, फिर उनके कदमों के नीचे बैठ के दुआ करता हूँ, मेरी आज तक कोई दुआ रद्द नहीं हुई। तो मेरे अजीजो माँ बाप के फरमा बरदार बनना, उनको दुख ना देना, हमने ना हमें पता नहीं था, जब पता चला तो वो मर गए चले गए, अब मैं उनको वापस नहीं ला सकता हूं। तुम्हारे अल्लाह करे जिंदा हूं तो तुम उनकी खिदमत कर लेना, तुम्हें इतने नसीब, तुम्हें इतने तुम्हारे नसीब जागेंगे कि ये डिग्रियों विग्रियों से कुछ भी नहीं मिलने का, अगर तुमने माँ बाप की दुआ ले ली तो इस पर जो मिलने वाला है वो तुम्हारी अगली नस्लें भी उससे फायदा उठे। कभी बद्दुआ ना लेना, कभी उनकी हाय ना लेना, ऐसे किसी उस्ताद की बद्दुआ ना लेना, किसी उस्ताद का दिल ना दुखाना, वरना तुम जो पढ़ रहे हो ना सारा बेबरकत हो जाएगा। उस्ताद भी बाप का दर्जा रखता है, चाहे वो अच्छा या बुरा, ये उसका अपना अमल है, तुम्हारा उस्ताद है बस सर झुका दो, तो अल्लाह तुम्हें जो उससे पढ़ रहे हो ना उसकी हकायक तक अल्लाह ताला तुम्हें पहुंचाएगा। हज़रत अली फरमाया करते थे जो मुझे एक हर्फ सिखा दे मैं उसका गुलाम, मैं उसका गुलाम, चाहे मुझे बाजार में बेच दे। तीसरी हमारी जो बुनियाद है वो है या बुनैया इन्नहा इन तक़ु मिसक़ाल हब्बतिन मिन खर्दलिन फतकुन फी सखरतिन औ फिस समावाति औ फिल अर्द याति बिहल्लाह इन्नल्लाह लतीफ़ुन खबीर। ये एहसास बेदार करना के बेटा अल्लाह तुझे देख रहा है, ये एक तीसरी चीज है जो एक मुसलमान बच्चे के लिहाज से हम पर हमें उसका सीखना फर्ज है कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। सिद्दीक़ उमर अलैहिस्सलाम कह रहे मेरा बेटा देखो तुम एक
दाने के बराबर, दाने के बराबर गुनाह करोगे या नेकी करोगे, वो कहीं छुप कर करोगे पहाड़ के अंदर या जमीन के अंदर या हवाओं में गुम होकर करोगे ना, तो तेरा अल्लाह तेरे साथ साथ है, तुझे देख रहा है। तू जहां भी करेगा अल्लाह तेरे साथ है, तेरी नेकी है तो वो भी तेरे सामने करेगा, तेरी बुराई है तो वो भी तेरे सामने करेगा। ये तसव्वुर के मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, ये आपको बड़े बड़े गुनाहों से बचा दे और बड़े बड़े गलत कामों से आपका कलम रुक जाएगा कि नहीं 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 ये नहीं हो सकता, मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, मेरा अल्लाह मेरे साथ है। ये तसव्वुर बड़े बड़े गुनाहों से इंसान को रोकता है। हबीब बिन उमैर एक बड़े अरब शाहसवार थे, वो रोम की कैद में आ गए, बड़े खूबसूरत। तो उनको रोमियों ने कहा तो ईसाई हो जा तो हम तेरी जिंदगी भी बख्श देंगे, बड़ी जागीर देंगे। वो कहने लगे ये नहीं हो सकता। तो उन्होंने क्या किया, एक उनको कमरे में ना एक घर में उनको बंद कर दिया और एक रोमन खूबसूरत लड़की को उसके साथ छोड़ दिया और उसका शराब भी रख दी, खाना भी रख दिया और उस लड़की से कहा कि इसको बुराई पे तुमने आमादा करना है। जिस वक्त इसने मुंह काला कर लिया फिर ये शराब भी पिएगा और फिर ये हमारा गुलाम भी बनेगा। 3 दिन 3 रातें वो लड़की उनको दावत देती रही देती रही देती रही और उनकी नजर यहां से ऊपर न उठी, यहां से ऊपर न उठी। जब नजर खराब ना हो तो दुनिया की कोई ताकत इस दिल को खराब नहीं कर सकती, जब नजर खराब हो जाती है फिर दिल खराब हो जाता। तो 3 दिन के बाद कहने लगी तू क्या बला है, ना खाता है ना पीता है ना देखता है, तुम्हें क्या चीज रोक रही है। वो कहने लगे मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, मुझे यही चीज रोक रही। तो उसने कहा तू ऐसा अजीम इंसान है कि मैं तुझे खुद रिहा कराऊंगा, मैं तुम्हें खुद रिहा कराऊंगा। तो उसने रात को आकर दरवाजा खोला और उसको पैसे भी दिए, खाना भी दिया, कि ये सितारा है उसको सीधे हाथ पे रखना और चलते रहना, इराक पहुंच जाओगे। ये वो तसव्वुर है मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है जिसने उनको इस बुराई से रोका बंद कमरे में। चौथी चीज क्या है, या बुनैया अक़िम अस्सला, मेरे बेटे नमाज पढ़ना, नमाज मुसलमान की निशानी है। उलमा ने लिखा है कि काफिर के बाद सबसे बड़ा मुतकब्बिर बेनमाजी है। आप हैरान होंगे ये मौल साहब क्या कह रहे हैं, काफिर तो सबसे बड़ा मुतकब्बिर है जो अल्लाह को मानता ही नहीं, काफिर के बाद सबसे बड़ा मुतकब्बिर बेनमाजी है। एक आपको मिसाल दो, ये आपके प्रिंसिपल साहब आपके सामने बैठे, ये कहें बेटा बात सुनो, आप ऐसे बैठे रहो देखते रहो, हा? फिर ये कहें बेटा बात सुनो, आप फिर ना हाँ करो ना ना करो ऐसे उनको देखते रहो, फिर चौथी दफा बोले बेटा बात सुनो फिर भी आप जवाब ना दो, फिर आपको बोले बेटा बात सुनो फिर भी आप जवाब ना दो, तो ये कितनी बड़ी खता है। और उस्ताद का क्या तासुर बनेगा, कितना बड़ा मुतकब्बिर बच्चा है कि मैं उस्तादों के बुला रहा हूं मेरी बात ही नहीं सुन रहा। ये बात समझ में आ रही है, जरा इसको असेस करो कि उस्ताद आपको कह रहा हो बेटा इधर आइए और आप कहेंगे हां और ना ना बस ऐसे बैठे रहो। तो जब अल्लाह कहता है हय्या अलस्सला, बच्चों आ जाओ नमाज के लिए, तुमको जो मुझे फुर्सत नहीं है, मेरा पेपर हो रहा है, मेरा काम ज्यादा है, तो अल्लाह की आवाज पर ना उठने वाला ये दुनिया का सबसे बड़ा मुतकब्बिर है काफिर के बाद। और एक और बात अल्लाह के नबी ने फरमाई अल जफा कुल अल जफा, जालिम है बहुत बड़ा जालिम है। कौन कौन या रसूल अल्लाह, का जो अजान सुने और नमाज को ना जाए। तो हमारी मेरे बच्चों पहचान है नमाज। एक और आपको अपनी जिंदगी का वाक्य सुनो, मुझे ना पढ़ने का इतना शौक नहीं था, बाप के धक्के से पढ़ रहा था, जेहन में ये था जमीन तो है ना भी पढ़े तो रोटी तो मिलेगी। तो हमारा पेपर था बायोलॉजी का ना जूलॉजी का पेपर था। अब मैंने तो पढ़ा पेपर नहीं, पेपर हो गया था, अल्लाह ने हाफजा मुझे अच्छा दिया था, मैं थोड़ा सा पढ़ता था मुझे याद हो जाता था तो मैं कहीं फेल नहीं हुआ। तो वो आ गया प्रैक्टिकल, अब प्रैक्टिकल का मुझे पता ही कख नहीं है। तो जुमे का दिन था, मैं वैसे नमाज नमाज को नहीं पढ़ता था, उस दिन मैं बड़े एहतमाम से नमाज पढ़ने के लिए गया। फिर मैंने कहा या अल्लाह 5 बजे मेरा होना है प्रैक्टिकल, जो कुछ आना है ना मुझे ख्वाब में दिखा दे तेरी बड़ी मेहरबानी। मैंने पढ़ा कोई नहीं जी, मैंने बड़े रो रो के दुआ मांगी। जुमे का दिन वैसी कबूलियत का होता है, जुमे की नमाज पढ़ के आया और मैंने वो किताब रखी अपने साथ और सो गया। हाँ जी, जो ही मैं सोया तो मैंने ख्वाब में देखा कि मैं लेबोरेटरी में बैठा हूं और हमारे सामने खरगोश रखे जा रहे हैं।
उसके बाद एग्जामिनर आया और उसने चार सवाल लिखाए। एक सवाल तो मुझे आज भी याद है कि इसको इसकी डिसेक्शन करो और इसका डाइजेस्टिव सिस्टम वो जाहिर करो। अगले तीन सवाल मुझे याद नहीं, वो उसने लिखाए। एकदम मेरी आंख खुली, मैंने एकदम किताब उठाई, चारों सवालों को देखा और जाकर बैठा। जो ही हमें दाखिल हुआ ना तो हमारे सामने खरगोश आने शुरू हो गए। मैंने कहा ले भाई पहला बा पहली बात सच्ची हो गई, ख्वाब का पहला हिस्सा सच्चा हो गया। फिर उसके बाद वो मेरे उल्टे हाथ से मेरे ख्वाब में एग्जामिनर अंदर दाखिल हुए थे ख्वाब में, उसी तरह उल्टे हाथ से वो अंदर आए और उन्होंने चार सवाल लिखाए वही जो मैंने ख्वाब में देखे थे। और मैं तो पहली रट्टा लगा चुका था, ठकाटक ठकाटक सबसे पहले फारिग होकर निकलने वाला मैं था। नमाज ऐसी दौलत है, कभी ना पढ़ी और उस दिन अपनी जरूरत से पढ़ी, अल्लाह ने फिर भी सुन लिया। और अगर मुस्तकिल पढ़ोगे तो फिर अल्लाह कैसा खुश होगा है, कैसा राजी होगा। तो नमाज का ना पढ़ना मेरे बच्चों ये सबसे बड़ा तकब्बुर है, वो सबसे बड़ा जुल्म है कि जिस खालिक ने मुझे पैदा किया उसकी उसको ही सजदा ना करो। पांचवीं चीज है वामुर बिल मारूफ वनहा अनिल मुनकर, के भलाई की दावत दो और बुराई को की दावत बुराई से रोको। ये मुसलमान बतौर मुसलमान ये हमारी पहचान है कि हम अच्छी बातों की दावत देते हैं बुरी बातों से रोकते हैं। क्योंकि अब नबी कोई नहीं आना ना, अब हमारे जिम्मे है। हम अपने घर में बैठते हैं, मेरा बच्चा उस स्कूल पढ़ता था बड़े से छोटा, तो वो घर में बात होती वो सुनता, तो उसका जो था ना साथ सीट पे बैठने वाला उसके घर में डिश थी, उसको डिश आया था और ये उस वक्त ये केबल वगैरह तो था ना डिश, तो ये रोज मेरा बच्चा घर में सुनता कुछ बातें, तो उसकी दोस्ती थी तो उसने बताया कि हमारे घर में डिश है। उन्होंने कहा जो डिश देखता है ना उसमें गंदी गंदी चीजें होती हैं, उससे अल्लाह ताला गुनाह देते हैं, आज तुम जाकर ना ऊपर छत पे चढ़ के ना डिश तोड़ देना। वो दोनों की उम्र थी सब पांच साल के, वो तो सात साल। तो अगले दिन वो कहने लगा वो बेटा मेरा, कहा कि आज मेरे दोस्त की ना बड़ी पिटाई हुई। मैंने कहा किसने की? कहा उसके अब्बू ने की। कहा क्यों की? कहा मैंने उसको कहा था अवैस तुमने जाती जाकर ना डिश तोड़ देनी, तो चुप करके ऊपर गया और ईंट उठा के सारी डिश तोड़ दी। वो टीवी ऑन किया तो चला नहीं, पता चला कि इसने तोड़ दी। तो बाप ने खूब उसकी पिटाई की, खूब पिटाई की। तो घर में सुनी हुई बात को बच्चा आगे नकल कर रहा है अपनी सतह के मुताबिक। तो मेरे बच्चों एक हमारा ये काम है कि हम मस्जिद की दावत दें गाने की दावत ना दें, सच की दावत दें झूठ की दावत ना दें, मोहब्बत की दावत दें नफरत की दावत ना दें। ये इस उम्मत का सबक है, जिंदगी का सबक है। व अमर बिल मारूफ वनहा अनिल मुनकर। छठी चीज है वस्बिर अला मा असाबक। बच्चों ये जिंदगी बड़ी तलख है, यहां खुशियां तलाश करना ना बेवकूफी है। यहां ये समझो अगर कोई खुशी मिल गई तो अल्लाह तेरा शुक्र है, जैसे सफर में ताजा रोटी अच्छी रोटी मिल गई तो या अल्लाह शुक्र है, वरना हम तसव्वुर लेकर निकलते हैं कि ठंडा सालन मिलेगा ठंडी रोटी मिलेगी ठंडी चाय मिलेगी, कहीं कोई अच्छी मिल गई तो या अल्लाह तेरा शुक्र है। इस दुनिया का डिजाइन ऐसा है कि इसमें दुख ज्यादा हैं और राहतें कम हैं, और इसमें गम ज्यादा हैं और खुशियां कम हैं। तो यहां इस सबक के बगैर ये जिंदगी गुजर न सकेगी। वस्बिर अला मा असाबक, बेटा सबर सीखना, बेटा सबर सीखना, कभी बेसब्र ना होना। जब तुम सबर सीख के मरोगे ना तो अल्लाह क्यामत के दिन ऐलान करेगा सबर वाले आ जाओ, तो छोटी सी जमात खड़ी होगी, अल्लाह ताला कहेगा चले जाओ जन्नत में, तुम्हारा कोई हिसाब किताब नहीं, ये बगैर हिसाब के जन्नत में चले जाएंगे। सातवीं चीज है जिंदगी में जो सबसे अहम चीज है वो है वला तुसाइर खद्दक लिन्नास वला तमश फिल अर्द मरहा इन्नल्लाह ला युहिब्बु कुल्ल मुख्ताल फखूर वक्सिद फी मशिक वग्दुद मिन सौतिक इन्न अनकरल अस्वात लसौतुल हमीर। इस चैप्टर को इस मजमून को अल्लाह ताला ने सबसे ज्यादा जगह दी, सबसे आखिर में जिक्र किया है। इस सारे का खुलासा यह है कि बेटा अपने अखलाक अच्छे रखना। इस सारी छह सत्रों का खुलासा ये बेटा अखलाक अच्छे रखना। और मेरे बच्चों अखलाक इतना मुश्किल काम है कि जिंदगी का सबसे मुश्किल सबक है अच्छे अखलाक बनाना। तो अल्लाह ने इसको सबसे आखिर में जिक्र किया। हमारे सासा फरमाया करते थे हाँ भाई बच्चों पेपर देखो, जो सबसे आसान सवाल हो पहले उसको करो, फिर जो उसके बाद फिर उसको करो, मुश्किल सवाल को सबसे आखिर में करना, कहीं ऐसा ना हो कि उसमें अटक जाओ और सारा वक्त गुजर जाए। तो अखलाक का क्वेश्चन बड़ा मुश्किल है। तो अल्लाह ताला ने सात चीजें पेश की,
सबसे आखिर में इसको रखा कि मेरे बेटे बदतमीज न होना, वला तुसाइर खद्दक लिन्नास, बदतमीज न होना, अखलाक अच्छे रखना। इमाम हसन और हुसैन ने देखा एक बाबा जी वुजू गलत कर रहे हैं। अब हमारा तरीका यह था, बाबा जी गलत कर रहे हो, ऐसा नहीं किया करते, एकदम टोक देना है। तो अब दोनों बच्चों ने सोचा कि बाबा जी ने वजू भी गलत किया है, इनको बताना भी है, और हम छोटे हैं ये बड़े हैं, अब बताएंगे तो इनकी बेइज्जती, ना बताएंगे तो ये हमेशा ऐसा करते रहेंगे। तो दोनों आ गए, कहा चाचा हम दोनों भाई आपस में लड़ रहे हैं, मैं कहता हूं मेरा वजू अच्छा है, ये कहता है मेरा वजू अच्छा है, तो हम दोनों आपके सामने वजू करते हैं, फिर आपने हमें बताना है कि हम में से किसका वजू अच्छा है। ये अखलाक है मेरे बच्चों, ये अखलाक है। तो अब दोनों बच्चों ने वजू किया तो बाबा जी कहने लगे बेटो तुम दोनों का ठीक है, मेरा गलत है। तुम दोनों का ठीक है और मैं तुम पे कुर्बान जाऊं, तुमने जिस तरह मुझे सबक दिया है मैं तुम पे कुर्बान जाऊं, आले रसूल ऐसे ही होते। तो अपने अखलाक अच्छे रखना, कभी किसी बड़े से बदतमीज ना होना, कभी किसी नौकर से बदतमीज ना होना। आप सारे खाते पीते घरों के बच्चे हो, कभी किसी नौकर से बदतमीज ना होना। अल्लाह के नबी ने आखिरी वसीयत की थी, आखिरी वसीयत, और आखिरी वसीयत हमेशा बड़ी कीमती होती है, अस्सला वमा मलकत ऐमानुकुम, इसके बाद आप नहीं बोले थे और अल्लाह के पास चले गए थे, मेरी उम्मत एक नमाज ना छोड़ना, एक नौकरों से बदतमीजी ना करना। ये जो लोग होते हैं ना, ड्राइवर ने थोड़ी सी गाड़ी लगा दी, तेरी मानो तेरी बहन, अपने हाथ से लग जाए कहते ओहो, जब अपने हाथ से लगे कहते ओहो, ड्राइवर से लग जाए तेरी मानो तेरी बहन, अपने हाथ से जितनी मर्जी उठा हो जाए ओहो यार गड्डी लग गई, और ड्राइवर से लग जाए तो ना उसकी मां छोड़ेंगे ना बहन छोड़ेंगे। तो इसको मेरे नबी ने कहा था, मेरी उम्मत नौकरों से गरीबों से बदतमीज ना होना, अच्छा सलूक करना। ये चैप्टर बड़ा मुश्किल है जी, मैंने नमाजी बड़े देखे, रोजेदार बड़े देखे, पर गाली ना निकालने वाला देखा ही कोई, बड़े हाजी देखे, बड़े उम्रे वाले देखे, पर मैंने आज तक नहीं देखा जो गालियां ना देता। तो ये अखलाक, ये जबान के साथ बड़ा ताल्लुक है अखलाक का। तो मेरे बच्चों इस जबान को एहतियात से इस्तेमाल करना। लुकमान अलैहिस्सलाम का फरमान है कि मैं कभी चुप रहने पे नहीं पछताया, जब भी पछताया अपने बोल पर ही पछताया। तो इसलिए ना अपने गुस्से को पीना, अभी से इसकी प्रैक्टिस करो। बस ये तबीयत होते जल्दी से गुस्सा आ जाता है। मेरा बड़े से छोटा जो बेटा है उसकी ये नेचर है, वो एकदम गुस्से में फटता है। तो मैं सबसे ज्यादा अपने घर में बच्चों को इस बात पे जोर, बच्चों अपने अखलाक ठीक करो, तुम्हारी नमाज की सुस्ती कोई बात नहीं, कल को ठीक हो जाएगी, तुम होश में आओगे, पांच वक्त के नमाजी बन जाओगे, लेकिन तुम्हारे अखलाक आज ठीक होने चाहिए, आज ठीक ना हुए तो फिर मौत तक ये ठीक ना हो सके। तो इस पर मैं बड़ा उनको जोर लगाता हूं। तो वो माशाल्लाह बहुत कम हो चुका है, 70% उसमें वो चीज खत्म हो चुकी। तो शुरू शुरू में जब मैं समझा समझा के थक जाता फिर वो उसी फट पड़ता। तो एक दिन मैंने कहा बेटा मैं तुम्हें इतना समझाता हूँ फिर भी जब तुम्हें गुस्सा चढ़ता है तो तुम किसी को भी नहीं देखते, ये क्यों करते हो ऐसा? कहा बाबा मुझे आपकी बातें तो याद होती हैं लेकिन जब गुस्सा चढ़ता है ना तो जब मैं चुप होता हूँ तो फिर मेरे यहाँ सीने में ऐसे ऐसे होने लगता है, ऐसे ऐसे, फिर मैं ना बोलूँ तो फिर मेरा गुजारा नहीं होता, वो यूं यूं होने लगता है, यूं यूं ऐसे। तो ये जो यूं यूं होता है ना इसको तुम थोड़ा सा दबा लोगे ना फिर तुम एक अजीम इंसान बन जाओगे। तो ये चंद सिफात हैं जो कुरान ने बताई हैं जो बच्चों के अंदर होनी चाहिए, जो टीचर माँ बाप के जिम्मे हैं बच्चों में पैदा करें। इसको मेरे बच्चों अल्लाह से मांग कर सीखो और करो। आप एक घर के अफराद हो, हम आज तक जो हॉस्टल में जिंदगी गुजरी उस वक्त जो दोस्तियां लगी वो आज तक सलामत हैं, वो आज तक जिंदा हैं। हालांकि मैं तो एकदम बाई चांस ही अल्लाह के फजल से मैं तो मेडिकल में ज्वाइन कर रहा था कि मुझे 3 दिन के लिए मेरा एक दोस्त जमात में ले गया, वहीं से मेरे 4 महीने हो गए, फिर मेरा सारा ट्रैक बदल गया, फिर मैं रायमंड के मदरसे में दाखिल हो गया, फिर मैंने वहां तालीम हासिल की, मेरे दोस्त कोई किसी तरफ चला गया कोई किसी तरफ, लेकिन जिनसे हॉस्टल में अच्छा वक्त गुजरा था वो आज भी याद हैं, आज भी उनसे ताल्लुक है, आज भी उनके लिए दुआ के लिए हाथ उठता है। तो ये दिन बड़े अच्छे होते हैं प्यार मोहब्बत।